मेरे सब्सक्राइबर की मछलियां मरते मरते बच गई। देखो ये मेरे पास 15 मछलियां लेकर आए और मुझे देने लगे। मैंने इनसे पूछा भाई ये मुझे क्यों दे रहे हो, तो ये कहने लगे भाई मेरा बाउल टूट गया और मैं फिशी सब बाद में पालूंगा कुछ टाइम बाद। ये मछलियां मैंने इनसे ले ली और घर आते ही मैंने इनको एक टब में निकाला तो पता चला एक मछली मरने की हालत में हो रही है। शायद जब इनका बाउल टूटा होगा उस टाइम इसके चोट लग गई होगी। खैर मैं इसको ठीक कर दूंगा। और इसमें एक गप्पी फिश बच्चे देने वाली है, जरा इसका पेट तो देखो। फिलहाल मैंने इनको एक कंटेनर में करा और इनका टेम्परेचर मेंटेन करके इनको छोटे वाले टैंक में रिलीज कर दिया। और जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है वो कमेंट में